Today will we start sound of vowel A, E, I, O, U. Let's start. Read long sound A. Cake, bake, rack, lack, sail, pail, tell, mail, day, hay, lay, bay. Long sound O. Boat, coat, goat, oat, cone, ton, bone, John, row, so, bow, toe. नेक्स्ट है लॉन्ग साउंड आई. काइट, बाइट, बाइक, लाइक, टाइम, लाइम, डाइम, माइम, टाई, पाए, लाए, डाई. नेक्स्ट है लॉन्ग साउंड ई. बीच, टीच, पीच, रीच, बीन, लीन, बीम, रीम. नेक्स्ट है लॉन्ग साउंड यू. क्यूब, ट्यूब, ल्यूब, क्योर, प्योर, श्योर, मूल, रूल, स्यू, फ्यू, ड्यू, पीयू. कैसी लगी आपको हमारी वीडियो? अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं. थैंक यू.